हेलो दोस्तों, देखिएगा ये ट्रैक्टर कितनी बुरी तरह से फंस गया है। तो अब इसको निकालने में आसानी तो होगी नहीं, क्योंकि दो ट्रैक्टर वह आए हुए हैं जिसमें से दो ट्रैक्टर फंस गए हैं। एक और बचा है जो उसको खींचने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अब और ट्रैक्टर बुलाने पड़ेंगे इसको खींचने के लिए। आपको इस तरीका ट्रैक्टर फंस जाए तो निकालने का तरीका आता है तो कमेंट करके बताइएगा कि इस तरह ट्रैक्टर फंसे हुए तो कैसे निकाला जाता है। तो गाइज कमेंट करके बता दीजिएगा कि ऐसे अगर फंसा हुआ ट्रैक्टर कैसे निकालते हैं बाहर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप और भी ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल पर बने रहिएगा। तो आपको ये नए नए वीडियो ला के दिखाते रहेंगे।